आखिर इस न्यू अपडेट में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहला, तुम दिन का पहला मैच सोलारा मैप में खेलोगे और उसमें धोखे से उतरते ही मर गए तो तुम्हारी बिल्कुल भी रैंक माइनस नहीं होगी। और दूसरा, बहुत सारे प्लेयर्स कस्टम में लिमिटेड एमओ नो करके जा रहे हैं तो उनके ग्लोबल अनलिमिटेड नहीं हो रहे हैं, तो तुम बिल्कुल अनपढ़ जाहिल गवार हो, क्योंकि ग्लोबल लिमिट नो करो तभी तो होंगे ग्लोबल अनलिमिटेड। और तीसरा, अब से तुम हीलिंग पिस्टल बाई से अपने टीममेटों को अनलिमिटेड बार इंजेक्शन से रिवाइव कर सकते हो। पहले ये इंजेक्शन सिर्फ एक ही बार काम करता था, लेकिन अब अनलिमिटेड बार हो गया है। और चौथा, येलो कस्टम रूम कार्ड हटने